Welcome to my new VLOG vlog and today is the 4th day of my daily vlog challenge। और आज का जो vlog है वो बाहर घूमने पे है। तो चलें आज का vlog स्टार्ट करते हैं। और एक बात बताओ, ये VLOG क्या होता है भाई? अभी हमने ग्रैब मंगवा दी है और अब हम जा रहे हैं कुचिंग वाटर फ्रंट की तरफ। हेलो, व्हाट इज दिस बिहेवियर बारिश? मतलब ये मैं अंदर से जा रहा हूँ और पूरी मार्केट है ये पीछे। गुड न्यूज़, सूरज आ रहा है, बारिश खत्म हो रही है। यस, दिस इज़ व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट। अब पीछे रेनबो चेक करें, फिर ये ब्रिज चेक करें, नीचे रिवर। हमारी ब्रिज की जर्नी अब शुरू होती है। इस साइड पे मस्जिद है ब्रिज के, इस साइड पे चर्च है। तो मस्जिद, चर्च, दिस इज़ कुचिंग। हम जा रहे हैं वापस नीचे। अब ये वाला जो एरिया है ना, ये मार्केट है। ये भी मार्केट है वैसे। पीछे शायद कोई सिंगिंग कर रहा है। मुझे नहीं पता कि ये किस चीज़ का फूड स्टॉल था पीछे, लेकिन खुशबू मुझे कुछ बन कबाब जैसी आई। तो ऑप्शन मेरे पास ये है कि मैं पाकिस्तानी खाना खाऊं या मैं कोई फ़ास्ट फूड टाइप खाऊं। पाकिस्तानी खाना खा लेता, अगर कोई और रेस्टोरेंट होता ना मैं शायद खा भी लेता पाकिस्तानी देसी खाना, लेकिन उस तरह का खाना फ्रेश नहीं होता। तो आई गेस हम जाएंगे मैकडॉनल्ड्स। आज का ब्लॉग इधर ही ख़त्म करते हैं। और वही लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट। और फिर मैं आप लोगों से कल मुलाकात करता हूँ। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़, टाटा, बाय बाय।